नमस्ते दोस्तों, मैं तापसी सरकार। हमारे किचन में आप सभी का स्वागत है। हमारे किचन में आज एक मजेदार स्नैक्स की रेसिपी बनने जा रही है, चिकन चीज बॉल। तो उसके लिए मैं यहाँ 500 ग्राम चिकन ब्रेस्ट ली हूँ। इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट के इसे चॉप करूंगी। तो पहले इसे मैं काट ले रही हूँ। मैं एक चॉपर ले रही हूँ इस तरह, और इस चॉपर में आप ये चिकन को डाल दीजिए। साथ ही 3 छोटे साइज के प्याज को इस तरह 2 टुकड़ों में मैं काट ली हूँ। 3 हरी मिर्च डाल दे रही हूँ। आप ये मिर्च अपने हिसाब से डालिएगा। साथ ही एक छोटे लहसुन या 10 कलियां लहसुन का ये भी डाल दे रही हूँ। 1 चम्मच पिसी हुई अदरक, स्वाद के अनुसार नमक। ये चिकन चीज बॉल है, इसलिए चीज डालना तो बनता ही है। और इसमें मैं 2 क्यूब प्रोसेस चीज भी डाल रही हूँ। अब ये सारे चीज को मैं इसे पहले चॉप कर लूंगी। देखिए ये चिकन चॉप हो गया है। अब इसमें 2 चम्मच, छोटे चम्मच में 2 चम्मच विनेगर डाल दीजिए। 1 चम्मच और ये 2 चम्मच। साथ ही 1 अंडा का जैदी या एग योक्स ये भी डाल दीजिए। अब इसे एक बार फिर से घुमा दीजिए। देखिए ये कितने सुंदर चॉप हो गए हैं। सारे मसाले और प्याज के साथ, लहसुन प्याज के साथ चॉप हो गया। अब इसको एक बोल में निकाल लेना है। इसे ढक के 1 घंटा रेस्ट करने के लिए छोड़ दीजिए। इसे फ्रिज में रखिएगा, और जब इसे बनाइएगा उससे आधा घंटा पहले इसे फ्रिज से निकाल के रूम टेम्परेचर में कर दीजिएगा। इसे आप एक थाली से भी ढक के रख सकते हैं या क्लीन रैप से भी ढक के रख सकते हैं। तो चलिए इसे फ्रिज में रख देते हैं। उसके बाद जब मैं बनाऊंगी तो फिर आपको दिखाना शुरू करूंगी। चिकन चीज बॉल बनाने के लिए मैं चिकन को मैरिनेट करके इसे फ्रिज में रखी थी। तो इसे आधा घंटा पहले मैं निकाल ली हूँ ताकि ये रूम टेम्परेचर में आ जाए। अब ये बॉल बनाने के लिए मैं यहाँ पर 200 ग्राम ब्रेड क्रम्स ली हूँ। ये घर में बनाई हुई फ्रेश ब्रेड से बनाई हुई है ब्रेड क्रम्स। साथ ही यहाँ 200 ग्राम के करीब कॉर्नफ्लावर ले ली हूँ, और यहाँ 200 ग्राम के करीब 200 ग्राम नहीं 100 ग्राम के करीबी मोज़रेला चीज़ और प्रोसेस चीज़ को इस तरह ग्रेट करके मैं रखी हूँ। आधा आधा करके, आधा मोज़रेला चीज़ आधा प्रोसेस चीज़। साथ ही 2 अंडे की सफेदी को इस तरह मैं ले ली हूँ, लेके फेंट के रखी। अब ब्रेड क्रम्ब के अंदर थोड़ा सा नमक डाल दीजिए, और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स भी इसमें डाल दीजिए। आपके पास अगर चिली फ्लेक्स नहीं है तो फिर आप थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च और थोड़ा सा लाल मिर्च मिला दीजिए। आप जितना बड़ा चिकन बॉल बनाइएगा उतना ही बड़ा ले लीजिए लोई को यहाँ से इस तरह, और बीच में इस तरह थोड़ा सा हाथ से जगह बना लीजिए।
में इस तरह फैला लीजिए और इसमें थोड़ा सा चीज़ डाल दीजिए। इस तरह से दबा के डाल दीजिए। फिर ये इस तरह से बंद कर दीजिए इसके मुंह को। बस इस तरह देखिए बांध लीजिए और इसे कॉर्नफ्लावर में इस तरह लपेट लीजिए। ये लपेट के मैं सारे को पहले रख ले रही हूँ। उसके बाद अंडा में डिप करके ब्रेड क्रम्स लगाऊंगी। 500 चिकन में से मैं 7 को बना ली हूँ, 7 चिकन बॉल को बना ली हूँ और आधा करीब बच गया है। उसे मैं फ्रिज में रख दी हूँ, फिर मैं उसे बाद में बनाऊंगी। तो ये चिकन बॉल को आप देखिए इस तरह ऊपर से कॉर्नफ्लावर लगाया हुआ है। इस तरह बायां हाथ से इसे ये अंडे की सफ़ेदी में इस तरह डिप कर लीजिए और इसे कॉर्नफ्लावर में डाल के दाहिने हाथ से इसे इस तरह एक बार फिर घुमा लीजिए। थोड़ा सा इसे झाड़ लीजिए इस तरह से और अंडा में फिर डिप कर दीजिए। अब इसे उठा के ब्रेड क्रम्स में इसमें डाल दीजिए और दाहिने हाथ से इस तरह, ये दाहिने हाथ सूखा है, इसे थोड़ा सा दबा के इस तरह लगा लीजिए इसके ऊपर। ये 2 बार कॉर्नफ्लावर लगाने का कारण ये टूटने का, तेल में डालने के साथ टूटने का डर नहीं रहता है। ये देखिए अब इसे इस तरह देखिए, ये चिकन चीज़ बॉल मैं बना के तैयार कर ली हूँ। अब इसे 10 मिनट इसी तरह रेस्ट करने के लिए छोड़ दीजिए ताकि थोड़ा सा ये सेट कर जाए। फिर इसे फ्राई कर लेना है। तो 10 मिनट बाद चलिए इसे फ्राई करते हैं। एक कढ़ाई बैठा दीजिए, उसमें थोड़ा सा तेल ज़्यादा ही डालिएगा। डीप फ्राई करना है। तेल को बहुत गर्म नहीं कीजिएगा, थोड़ा सा मतलब थोड़ा गर्म कीजिएगा, ताकि बहुत गर्म में अगर चिकन बॉल को डालिएगा तो ऊपर से रेड हो जाएगा, अंदर कच्चा रहेगा। तो ये गर्म हुआ है देखने के लिए थोड़ा सा मैं चिकन डाल रही हूँ। देखिए ये ऊपर चला आ रहा है, यानी गर्म हो गया है। तो इसको निकाल दीजिए और धीरे धीरे चिकन बॉल को डाल देना है। देखिए चिकन चीज़ बॉल सारे फ्राई हो गए हैं। इस तरह के ये जब गोल्डन कलर हो जाएगा और अंदर से भी ये पूरा फ्राई हो जाएगा तो इसे इस तरह एक पेपर टॉवल में निकाल लीजिए। तो जो ज़्यादा तेल रहेगा वो पेपर टॉवल सोख लेगा। तो ये बन के तैयार है, चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। तो दोस्तों चीज़ चिकन बॉल बन के तैयार है। ये बहुत ही डिलीशियस स्नैक्स की रेसिपी है। आप इसे बनाइए, बच्चे तो बहुत मज़े से खाते हैं, बड़े लोग भी इसे मज़े से खाएंगे। तो ये बनाइए, घर में सभी को खिलाइए। कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। हमेशा की तरह आपको अगर मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और पूरी वीडियो देखने के बाद अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी कोई भी नई रेसिपी अपलोड होने के साथ ही साथ सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। ये बिल्कुल फ्री है। फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक घर में अच्छे अच्छे खाना बनाइए, घर का बनाया हुआ खाना खाइए और स्वस्थ रहिए।